सरकारी मुलाजमत की अहमियत और इफादियत बताते हुए ए के खान IPS मुशीर हुकूमत तेलंगाना ने दफ्तर सियासत के महबूब हुसैन जिगर हॉल में पुलिस ट्रेनिंग प्रोग्राम के उम्मीदवारों को मुखातिब करते हुए कहा कि ये सबसे पहले एक मुस्तकिल मुलाजमत है और तनख्वाहें भी पुरकशिश हैं और मराद भी हासिल हैं, जबकि खानगी शोबे में मुलाजमत गैर यकीनी होती है। उन्होंने महकुमा पुलिस में मुलाजमत से जो सबसे बड़ा फायदा दूसरों की मदद है, पुलिस कांस्टेबल की तनख्वाहें भी आज पुरकशिश है। 40,000 से ज्यादा महाना तनख्वाह से आगाज होता है और इसमें इजाफे के साथ तरक्की के भी काफी मौके हैं। एक कांस्टेबल से तकरर होकर जवान SI और DSP ACP तक तरक्की कर सकता है। AK खान ने मजीद कहा कि सरकारी मुलाजमतों में मुसलमानों का तनासुब रोज बरोज घट रहा है। महकुमा पुलिस में इंस्पेक्टर से कांस्टेबल तक साबिक में जो मुस्लिम मुलाजमीन होते थे, आज इनकी तादाद में काफी कमी आई है। उन्होंने मुकाबले में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने का मशवरा दिया है। उन्होंने पुलिस ट्रेनिंग हासिल करने वाले तलबा को कहा कि पहले तहरीरी इम्तिहान की तैयारी करने और साथ ही फिजिकल ट्रेनिंग भी हासिल करें। 26 में आखिरी तारीख है। आबिद अली खान सेंचुरी हॉल इहाते सियासत में मुनक़िदा इस प्रोग्राम में शहर के अलावा अजला से बेशुमार उम्मीदवारों ने शिरकत की। जनाब जहीरुद्दीन अली खान मैनेजिंग एडिटर सियासत ने सदारत और कहा कि कोचिंग क्लासेस के आगाज किया जा रहा है। MA हमीद कैरियर काउंसलर ने निजामत के फरायज अंजाम दिए और इम्तिहानी पर्चे की तफसीलात बताई। प्रोग्राम के आखिर में AK खान ने सवालात के तशफी बख्श जवाबात दिए। पेश है इस खसूस में यहाँ के कुछ झलकियाँ और AK खान के ख्यालात। साथ ही प्रोग्राम में शरीक तलबा के भी ख्यालात पेश किए जा रहे हैं। ब्यूरो रिपोर्ट siyasat.com। Current affairs events 25 question 25 mark, reasoning ability mental ability 25 question, and Telangana history culture and Telangana movement 30 question 30 mark, total 8 topic ke 200 questions hai। Aapko topic wise subject wise padhenge, kitne topic mein kitne kitne question aap padhenge, all questions are MCQ multiple choice based question। To kya hai hamare paas na AK Khan sir IPS कमिश्नर है, अभी आप गवर्नमेंट अड़ गई तो आपके सभी सबको चाहिए। पिछले साल में भी हमें बहुत इंतजार किया, पूरे बच्चे आपको सुनने के लिए भेजे। वॉज द ईयर आई वॉज डिप्टी कमिश्नर पुलिस इन हैदराबाद। दैट टाइम व्हेन आई हैड 6 असिस्टेंट कमिश्नर्स ऑफ पुलिस, 5 ऑफ देम वर मुस्लिम्स। व्हेन आई केम बैक एज कमिश्नर पुलिस आई हैड 248 ACPs विद मी। I could not pick up even 5-6 good Muslim ACPs to be posted to important positions. That's how much reduction in numbers that had taken place. Constable level also far few. Sub-inspector even less. Thanks to this 4% reservation here and there we are able to find. But you are not going to compete only for those 5%, 4%. Your population percentage is 14%. If it comes to Hyderabad, it should be even 35-40%. When that is the percent, that is the numbers you should be present in. This is possible only if you this. So here in government service and your journey, you have fairly decent pay to take care of all your needs, all your needs. And then you can bring up your children, take care of your spouse and take care of your parents in a very good manner. Apart from that, you get tremendous satisfaction of working for the people. So, any way you look at it, you are a winner in case you get a government job. Police department, why I'm insisting, particularly if you have a empathetic mindset, if you want to help people, this is the department. My father was in the IAS. I told you my son is in the IAS. I have nothing against other services. But then I'm in between in the IPS. Both of them used to fail. My father used to fail. My son used to fail. And I enjoyed it. If you want to help people, this is the department. Straight away you can help. I was Commissioner of Police in Hyderabad 2009-12. Exactly 10 to 15 years back. When I was Commissioner of Police, evening 3 to 5, I would not take up any official work. I would only receive the very ordinary visitors. Somebody coming from Tapasamutra, Bhavani Nagar, somebody coming from Narasimha Nagar, different areas. On the average, 150 to 200 people used to come to me. Listen to them, understand them, call the inspector and tell him go and do this. This is all that's done. That problem is solved. That human problem. This is the opportunity the police department gives. Sub-inspector level, inspector level, you can do much more than a commissioner of police can do. But then not many do.
That's why if you have that sort of a mindset, आपकी ज़हनियत ऐसी है कि कुछ औरों को मदद करने की है आप में वो ज़मीर, तो पुलिस डिपार्टमेंट से बढ़कर कोई डिपार्टमेंट नहीं रहेगी आपको काम करने के लिए. सो दैट्स वाई आई रियली कॉम्प्लीमेंट यू दैट यू थॉट ऑफ अप्लाइंग एंड देन वर्किंग टू गेट अ जॉब इन पुलिस डिपार्टमेंट वॉट एवर लेवल. तो ये रह गई. द नेक्स्ट वन, नाउ दैट इफ यू आर कन्विंस्ड दैट वाई जॉइन द पुलिस डिपार्टमेंट, द अदर वन ऑल्सो अदर सिंपल रीजन ऑल्सो आई विल टेल यू. When I was commissioner of police, many in Hyderabad used to come and tell me, साहब आप वहाँ बैठे हैं कोतवाले बल्ला के हैसियत में, वहाँ बैठे हैं आप, आपसे क्या फ़ायदा क्या नुकसान, हम लोग तो ये बात नहीं जानते, पर हमारे साथ नाइंसाफ़ी नहीं होगी, और कोई प्रॉब्लम आ गया, खुदा ना खास्ता कोई बड़ा प्रॉब्लम आ गया, आप वहाँ हैं, ये कॉन्फिडेंस हमारे लिए. तो ये दिस इज़ अनदर थिंग, दैट इज़ वाई in police force we always want every one of them, every commissioner of police, every superintendent of police or director of the police, every one of us want adequate representation of all communities. Unfortunately from minority communities, particularly from among Muslims, the representation has gone down over a period of time. The system is foolproof. This is number one. Number two, अब इसमें प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन है, मेंस है, इन बिटवीन यू हैव फिजिकल टेस्ट, ये तीन है ना. पहले क्या होता था, फिजिकल टेस्ट बहुत ज़्यादा हुआ करते थे, यानी कि 5-star test, 3-star test. 5-star test में लॉन्ग जंप, हाई जंप, 100 meter run, 800 meter run, 2.5, देन शॉर्ट पुट, ऑल दिस थिंग्स इज टू बी देयर. अब बहुत सारे बर्खास्त कर दिए गए हैं. इट्स अ वेरी सिंपल टेस्ट, only 1600 meters, long jump and short put, only three. इसमें भी क्या है, पहले 1600 meters का है, once you qualify, timings का तो है ना उसमें, once you qualify through that timing, then you are automatically admitted to the main examination. मगर physical test जाने के लिए पहला पड़ा हो, दूसरा है ये KBC के टाइप में चलता है. First stage जो है, this is the toughest stage. मैक्सिमम फिल्ट्रेशन यहाँ होता है, जो रिटर्न ये प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन है, इसमें 30% हासिल करना ज़रूरी है ना. इसमें जनरल स्टडीज है, जनरल नॉलेज है, वैसे इंटरमीडिएट क्वालिफिकेशन है, मगर पेपर स्टैंडर्ड विल बी दैट ऑफ 10th क्लास, दैट इटसेल्फ विल बी हाई इनफ. तो इसके लिए पहले अच्छी तरह की तैयारी करना बहुत ज़रूरी है. वंस यू आर थ्रू दिस, यू आर गेटिंग इन टू द फर्स्ट स्टेज. उसमें जो रनिंग टेस्ट है, दैट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज If you are able to do 1600 meters, minimum time to have for passing. The better you keep doing, the more marks you keep getting. They get added on to your armed reserve or special police ke liye aap apply kar rahe hain. So you should be able to do that. Aur ye galti mat kijiye aap ki main sirf civil constable ke liye apply karunga. AR and armed reserve ya special police ke liye nahi karunga. Please don't do this. अप्लाई फॉर ऑल इफ़ यू आर एलिजिबल. फिजिकल एलिजिबिलिटी वो देख लीजिए, अगर हैं तो कीजिए. आई हैव सीन लॉट ऑफ कैंडिडेट्स कमिटिंग दिस मिस्टेक, सिर्फ सिविल के लिए अप्लाई करते हैं एंड देन व्हेन दे डोंट गेट इट, दे डोंट हैव एनी जॉब एट ऑल. आर्म्ड रिजर्व ऑल्सो इज इक्वली गुड, नंबर वन. नंबर टू, आर्म्ड रिजर्व से सिविल का कन्वर्शन भी होता है फ्यूचर में. देर इज़ अ कोटा एवरी ईयर, within that quota conversion from special police to armed reserve to civil police, ye hota rahta hai. That's why whatever you are eligible for, you please apply for all of them. The other one that I will tell you is, don't just confine to police recruitment alone. Group 1, group 2, group 3, take teacher test, that is much easier than this. To aise jahan jahan aapki eligibility hai, notification aata jata hai, please keep on applying. Because you will find for a lot of them the syllabus is common, time schedules got different rahenge, notifications different times par aayenge. Service commission ke bhi jo imtihan hote hain, group 1 2 3 and 4, for all of them they are staggering the schedule, in the sense ab jo pehla hota hai uske baad mein ek mahina do mahine ke baad mein aur ek hota hai.
इससे क्या होता है, कहीं ना कहीं कोई ना कोई जॉब मिल जाएगी आप, नंबर वन। नंबर टू, अब जितना इम्तिहान लिखते जाएंगे आप, इतना आपको मास्टरी आएगा उसमें, एंड देन द अदर एग्जाम्स दैट यू राइट यू विल बी एबल टू डू रियली वेल। दिस इज समथिंग लाइक इफ यू प्ले अ गेम, द मोर मैचेस यू प्रैक्टिस द मोर यू आर एबल टू प्ले वेल द नेक्स्ट मैचेस दैट कम। सो दैट इज व्हाई अप्लाई फॉर ऑल। ग्रुप वन के लिए भी अभी टाइम है, 30 तक है शायद, ग्रुप वन, ग्रुप टू, ग्रुप थ्री। इफ सम ऑफ यू आर एलिजिबल फॉर इट, इफ यू हैव नॉट डन इट, जी ये मंथ एंडिंग तक है, एप्लीकेशन डाल के रख दीजिए उसको, जस्ट पुट द कीप द एप्लीकेशन ऑन एंड देन कीप प्रिपेयरिंग फॉर दिस। वो जब टाइम आता है जब बैठ कर देख लीजिए लिखना है नहीं लिखना है। व्हाई डू यू वांट टू क्लोज द ऑप्शन नाउ इटसेल्फ? अगेन आई गिव द एग्जांपल ऑफ माय ओन सन। फर्स्ट ईयर व्हेन ही गॉट इन IRS, ही सेड ठीक है यहाँ तक तो हो गया ही, अब मैं एनीवे आई वांटेड टू गो एंड जॉइन गूगल, आई गो गए। मैं बोला बेटा एक काम करो आप, और एक बार लिख के कोशिश करके देखो। तो देन ही सेड नहीं बट पापा मैं तो लिखने वाला नहीं हूँ। ठीक है एप्लीकेशन डाल के भूल जाओ उसके बारे में। ही फाइल द एप्लीकेशन बट ही एंडेड अप राइटिंग द एग्जाम। अगर अप्लाई नहीं करते तो इम्तिहान नहीं लिखते थे। सो ऑल ऑफ अस कमिट दिस मिस्टेक, पर्टिकुलरली यंगस्टर्स। मुझे वैसे भी इसको ज्वाइन करना नहीं है, वाई शुड आई अप्लाई? आई एम नॉट गोइंग टू राइट दिस एग्जाम, वाई शुड आई अप्लाई? क्या है सारे ऑनलाइन है, 10-15 मिनट देखना है, जिसमें जो क्राइटेरिया पे आप अप्लाई करते हैं उसी वही कॉलम्स होते हैं वहाँ भी, उसको भी उसी स्टैंडर्ड पे उसको अप्लाई कर दे सकते हैं। 10-15 मिनट का एफर्ट है, करके डाल के छोड़ दीजिए, बाद में ऑप्शंस रखिए लास्ट तक आप रख के, जब अगर जब आपका जहन बन जाता है कि ठीक है लिखना है इम्तिहान तो लिखिए, अदरवाइज। जी आपका नाम? मेरा नाम अदीबा मोहिउद्दीन है। आप कौन से स्कूल से पढ़े? मेरी स्कूलिंग न्यूटन हाई स्कूल फतेह दरवाजा से। अभी आप क्या कर रहे हैं? मैं अभी डिग्री में हूँ, डिग्री गवर्नमेंट सिटी कॉलेज से करे, इंटरमीडिएट अग्रवाल शिक्षा समिति से करे। आपको पुलिस बनने का क्यों इंटरेस्ट है? मेरा एम IPS ऑफिसर है। अभी मैं स्ट्रीम में जाना चाह रही कि पुलिस स्ट्रीम में गए बाद इंशाल्लाह मैं फ्यूचर में IPS आप लोगों के सामने आऊँगी। आपके पापा क्या काम करते हैं? मेरे फादर जिम ट्रेनर हैं। आपके कितने भाई और कितने बहन हैं आपके? हम लोग चार बहने हैं, मैं एक मेरे पेरेंट्स के लिए बेटा ही हूँ। तो आपका ख्वाब क्या है भी? आपका आगे चल के जो मकसद है आपका, वो मकसद बताइए। मैं IPS ऑफिसर बनना चाहती हूँ, एक्चुअली सिविल सर्वेंट बनना चाहती हूँ एंड सोसाइटी को सर्व करना चाहती हूँ और पापा मम्मी को प्राउड फील करना चाहती हूँ। मेरा ये तो इब्तदाई है, इंशाल्लाह मैं बहुत आगे बढ़ूँगी आप सबके दुआओं के साथ। तो के तोड़ना है हर पिंजरा, के तोड़ना है हर पिंजरा, मेरी उड़ान अभी बाकी है। के तोड़ना है हर पिंजरा, मेरी उड़ान अभी बाकी है। मंजिल ज़मीं पर नहीं आसमान अभी बाकी है, मंजिल ज़मीं पर नहीं आसमान अभी बाकी है। लहरों का थमना नहीं है समंदर की खामोशी, लहरों का थमना नहीं है समंदर की खामोशी, बाहर खामोशी सही अंदर कहीं तूफान अभी बाकी है। शुक्रिया। आपका नाम? मेरा नाम सैयद आरिफ है। आप क्या करते हैं? मैं पहले सेल्समैन का जॉब करता था जी, मेरा इंटरमीडिएट कंप्लीट है जी। मैं मुशराबाद में रहता हूँ। क्या करते हैं आपके वालिद साहब? मेरे वालिद साहब प्लम्बर का काम करते हैं। आपको पुलिस में जॉब करने का क्यों इंटरेस्ट आया? गवर्नमेंट जॉब है इंटरेस्ट, पुलिस में जॉब करने का लिए मेरे को एक एलिजिबिलिटी है मैं करने के लिए, बस से मैं एप्लीकेशन सबमिट किया। सैयद आफ्ताब जी। आफ्ताब जी, अभी आप यहाँ क्यों आए हैं? जी मेरा मेरे को मतलब स्टेट पुलिस में ज्वाइन करना है, मेरा ड्रीम था वो जी। आपकी एजुकेशन कहाँ तक कम्प्लीट जी? 12th रिसेंटली जी। बेसिक स्कूल आपका कौन सा है? जी आर्मी पब्लिक स्कूल आरकेपुरम सर जी। तो आपका क्या डाउट है उसमें? सर मेरा डाउट ये था कि एक्चुअली मैं आर्मी बैकग्राउंड से बिलोंग करता हूँ, फादर आर्मी में है, तो हमारे आर्मी स्कूल में तेलुगु ऐसा और वोकेशनल लैंग्वेजेस नहीं रहते, तो तेलुगु मेरे को बिल्कुल आती नहीं। और मेरे को ये डाउट है कि सिलेक्शन के ड्यूरिंग सिलेक्शन के टाइम पे अपने को तेलुगु आना ज़रूरी है क्या? अदरवाइज आई एम कम्फर्टेबल विथ इंग्लिश एंड हिंदी जी। और कुछ इसके बारे में आप कुछ बोलना चाह रहे हैं? इंग्लिश अगर रहा तो हमारे लिए और बेटर रहता, क्योंकि ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे जो आर्मी स्कूल से, जो आर्मी बैकग्राउंड से बिलोंग करते होंगे, इवन अगर तेलुगु वाला भी रहा तो उसको भी प्रॉब्लम होंगी। उसमें आपको SSC था, CBSE है? CBSE सिलेबस था वो जी। यानी CBSE सिलेबस में तेलुगु नहीं है और जैसे आप SSC सिलेबस में तेलुगु है, तो CBSE सिलेबस से मैं कंप्लीशन करा तो उसमें तेलुगु नहीं है।
स्टेट गवर्नमेंट की जॉब के लिए जी हाँ जी हाँ